हेलो गाइस, आज हम आए हुए हैं कोली ढेक। एक जगह है जहाँ ये झील है, कोली ढेक झील बोलते हैं। ये हमारे घर से 16 किलोमीटर दूर है। बहुत ही अच्छी जगह है, बहुत सारी मछलियाँ हैं इधर। तो अभी खैर दिख ही नहीं रही है मछलियाँ, तो मैं आपको उसको अलग से बना दूंगा। ये देखो हमारे भाई साहब, बच्चे, हमारी वाइफ, और ये मैं। बहुत अच्छी जगह है, देखिए आप, बहुत प्यारी जगह है। इधर घुमा, इधर को। अरे घुमा लो, इधर से ही तो घुमा लो। मैं तो घुमा लूंगा। इधर को घुमा पड़े। घुमा लो तुम, आप कहते रहो ना। सुन, चिप्स खोल।